duration of life is reduced from 1 lakh to 10,000. And Dukalvidra, the people used to worship Lord by doing fire sacrifice. And after that, Treta Yuga, even the woman Ayu become degrade 10,000 to 1,000. So Dwapara Yuga people used to live like 1,000 years. Like Satyuga, 1 lakh. Then Dwapara Yuga, 10,000. Then Treta Yuga, 1,000. But now at present moment, we have only 100 years. So that 100 year also we sleep like 12 hours night. So we waste like 50 years. So we have only 50 years. So there is no chance worshipping the Lord. We never get time. You know, it's very hard to, you know, doing our whatever our business, job. We are so busy. So Krishna is planning every yuga according to our capacity, according to our knowledge, according to our wealth. So he is planning how we can worship God. So in this Kali Yuga, so there is only one recommended process is chanting Harinam Sangeetam. Just simply chanting the name of Krishna. So whatever the sages get benefit from 50,000 years they used to do austerity, the same benefit you will get just simply chanting the name of Krishna. So the name, God's name, and there is no difference between God and God's name. Just as simply chanting the name. So Krishna is always with us. When we chant Hare Krishna mantra, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. So this is the Yuga Dharma. In this age of Kali, you cannot meditate, you cannot do yajna, and you cannot worship even Archa Vigra Puja. It's not only that putting the deity and serving the incense, ghilim, it's not enough. You know, according to the Bhagavatam, it is written how to worship in deity worship. It's mentioned in, it's called Pancharatri Kaviti. So you have to offer the Lord six times. Morning 3:30 to night 9 o'clock. You have to do six time puja and six time offering. And two time you need to change the dress for the deities. So in the temple, they do like this. It's not possible to all householder can do the deity worship. So in this Kali Yuga, wherever you are, Gare Taake, Vane Taake, Sada Hari Bole Taake, just simply remembering the Lord. So what will happen? And Bhagavatam, Prahlad Maharaj, you are shown there is nine kinds of devotional service. Saravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Archanam, Vandanam, Tasyam, Sakyam, Atma Nivedam. There is nine kind of process. Whatever way you can take, whether you want to chant, whether you want to hear, whether you want to remember the Lord. So there is nine prakars devotional service. Saravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Archanam, Vandanam, Tasyam, Sakyam, Atma Nivedanam. So the final is Atma Nivedanam. Atma Nivedanam means what? Surrendering to Lord. So what is the meaning of surrendering? Surrendering means you always depend on Krishna, just thinking that except Krishna, nobody can save us in this world. That is Saranagati. So Saranagati means, that's why Krishna is explaining in the Bhagavad Gita, Tameva Charanam Gacha Sarva Bhavena Bharata. Whatever condition you are in this material world, within that stage, you can remember me. And according to our capacity, we can worship the Lord. In a very simple way, Krishna says, Patram Pushpam Palam Toyam Yami Bhakta Prayachati. You know, if you offer with love and devotion to Krishna, even a leaf, Patram. Patram means leaf, Tulsi leaf. And Pushpam means flower. If you don't get Tulsi and flower also, even you can offer some Toyam, water. Pani. Pani ko tulsi patta dalke. You don't know the meaning of the tulsi patta, value of the tulsi patta in the spiritual life, like 6 gram gold, 3 gram gold and 6 gram silver. One tulsi leaf if you offer to the Lord. So even a rich person cannot afford to offer this kind of offering. So just simply offering tulsi leaves to the
lotus feet of the Lord. That is the value of offering to Lord Krishna. So Krishna says, according to your capacity, patram pushpam phalam svayam yajam bhakta prayasate. If you offer, Krishna is very happy. You know, in the Vaikuntha Loka, Krishna says, you know, in the Brahma Samhita, Lakshmi Sahasra Sadasam Brahma Sevyamanam Govinda Madhi Purusham Tamaham Bhajami. In Vaikuntha, thousands of Lakshmis are serving Lord Vishnu all together at a time. You know, he doesn't need to come to our place and have this small offering. Because when you call him love and devotion, the God comes and accepts from us. So even you cannot satisfy our material friendship with just only patram pushpam. But you can satisfy Lord, just simple process. And that also with devotion. Whatever you do, with devotion, Krishna will accept everything. You know, for in Mahabharata, Krishna become a chariot driver. He don't want, because Krishna is controlling unlimited universes. And he controlled by his devotees. Same like Mother Yasoda. So nobody can bind Krishna. Only if you are love, you can bind Krishna. Because he has everything. He just need only from you with love. Whatever we do, even a small fraction of service, he says, just remember me. What is the loss? We don't going to lose anything. Just remember me. It says in the Bhagavatam, chapter, Kandam 12, chapter 12 and verse 55, that Avismriti Krishna Padara Vindayo Kishnoti Abhadranicha Samtanoti. Avismriti. Avismriti means remembering the lotus feet of the Lord. What happened when you remember this? Krishna says, destroys everything in the species in your life. Just remember. You don't need to do any kind of austerity, any fasting thing. Just simply remembering. Avismriti Krishna Padara Vindayor Sattvasya Suddhim Paramatma Bhaktim. When you purify yourself, then within your heart, Krishna is there in everybody else. Krishna says, what he says in the Bhagavad Gita, I am in everybody's heart. Ishvara, Sachi, is that sloka? No. So, Sattvasya Suttim, Paramatma Bhaktim, Jnanam Cha, Vijnanam Cha, Yuktam. So, the remembrance of the lotus feet of destroy everything in his pieces and awards the greatest good fortune. It purifies the heart's best of devotion for the Supreme Soul, along with the knowledge enriched with the realization and renunciation. For the devotees, we are all in the devotees in this moment, like 35 years, 45 years. At the age of 20, 24, we joined ISKCON, we were all brahmachari. So why we surrendered to Krishna? 25 years is like a life of enjoying, young life. Why we surrendered? Because we know that nothing, there is no meaning of wasting our time. Because when you have knowledge, then you will get the knowledge of renunciation. Because this material life, without bhakti, what is this? Bhagavad Bhakti Inayasya. You know, Bhagavad Bhakti Inayasya. Jati Javas Rabaha Apranasya Dehasya Mandanam Lokaranjanam. Without devotional service to the Supreme Personality of Godhead, our life is like Apranasya. When there is no prana in the body, what is called? It's a dead body. So Krishna is there in our heart already. Ishvara Sarva Bhutana Mridesa Arjuna Tishtati. He is explaining to Arjuna in the Bhagavad Gita, I am situated in each and everybody's heart. You don't need to go to see the Lord in the temple. He is there in each and every living body. You know, without his the soul presence in the body is like a dead body. So that's why I say, Bhagavad Bhakti Inayasya Jati Sastra Javastavaha. Even though you may be born in a high family, but if you are doing so many japa, puja, all these things, these are all waste of time.
भगवत भक्ति नायस्य जाति शास्त्र सबस्तव अप्राणस्य देहस्य मंदनम लोकरंजनम इट्स ऑल वेस्ट ऑफ टाइम सो वी हैव टू सी कृष्णास प्रेजेंस जस्ट लाइक मटेरियल मेड सो मेनी मशीनरीज आर सो मेनी डिफरेंट कार्स आर देयर सो हु इज ड्राइविंग दैट कार ह्यूमन बीइंग दैट्स अ मटेरियल व्हीकल एंड इफ यू सी इफ यू गो डीपली हु इज ड्राइविंग आवर ऑल बॉडीज आत्मा We are not this body. We are thinking that I am this body. I am from America. I am from Africa, India, you know. So we are thinking that. But actually, we are not this body. If you are this body, why the body is changing? You know. जब जन्म से आपने जन्म लिया तब से आपका जान आपके पास है लेकिन आपके शरीर तो चेंज हो रहा है बालक रूप से जवानी रूप पे फिर बुढ़ापा हो जाता है उसके बाद जब ये शरीर जो है यूजलेस हो जाता है इस कुछ काम नहीं कर पाता है तो हमें ये शरीर को त्याग कर दूसरे शरीर को धारण करना पड़ता है आत्मा को कभी मोक्ष मरण नहीं है हम कभी मरते नहीं हैं हम लोग जैसे पुराने वस्त्र को निकाल कर नए वस्त्र को धारण करते हैं वैसे ही इस शरीर को छोड़कर क्योंकि ये शरीर जो है हमारे कर्म बंधन से मिला है हमने जो पिछले जन्म में कर्म किया उसी का अनुसार ये शरीर मिला है इसके लिए भगवान भागवतम ही बता रहे दत्वास्कंद में कर्मणा जायते जंदुर कर्मणैव प्रलयते सुख दुख क्षेम बाय कर्म ओनली द लिविंग एंटिटीज गेट द बॉडी हमारी पूर्व कर्मों के अनुसार ही हमें कुछ पर्टिकुलर माता पिता के शरीर में हम जन्म लेते हैं वो भी हमारे इच्छा से नहीं हमारे कर्मों के अनुसार भगवान की अंडर द सुपरवाइजन ऑफ द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड पर्टिकुलर सोल इज प्लेस्ड इन द पर्टिकुलर मदर्स होम सो वी आर नॉट कॉज ऑफ आवर चिल्ड्रंस बर्थ कृष्णा इज द कॉज ऑफ आवर बर्थ दैट्स व्हाई ही सेज कर्मणा जायते जंतु बाय कर्म ओनली यू विल गेट बर्थ एंड कर्मों के अनुसार ही हमारे मौत भी होती है मौत भी सबका समान नहीं होता है हम लोग कितने डरते हैं अपने शरीर को संभालने के लिए कोई आवश्यकता नहीं डरने के लिए क्योंकि ये तो हम ये घर पे आए अभी कितनी देर तक हम यहाँ रहेंगे एक घंटा दो घंटा रहेंगे कभी ना कभी तो हमें जाना है अपने स्थान में तो वैसे हम जहाँ से आया वहाँ पर वापस जाना है शरीर को छोड़ के इसलिए कर्म ना जायते जंतु कर्म ने वही व प्रलयते प्रलय मतलब डिस्ट्रैक्शन वो भी हमारे कर्म से होता है कोई आदमी खुदकुशी करना चाहता है मरना चाहता है फिर भी वो मरता नहीं फंस जाता है ना कितने लोग आग लगा लेता है फिर हॉस्पिटल में जाकर पड़ा रहता है मरता नहीं क्योंकि हम इस शरीर को मार भी नहीं सकते हमारे पास अधिकार नहीं मारने के लिए भी कि हमें शरीर भगवान किसके लिए दिया है इस सुख दुख को भोगने के लिए भवाय नसाय सुखाय दुखाय सदा भयाय किसके लिए भवाय मीन्स जन्म नसाय मीन्स मृत्यु और सुखाय दुखाय सुख मीन्स हैप्पीनेस एंड दुखा मीन्स डिस्ट्रेस एंड सदा भयाय इसके लिए हम लोग हमेशा डरते रहते हैं जीवन में हमें कोई आवश्यकता नहीं डरने के लिए क्योंकि जो होने वाला है आपके कर्म में लिखा है जो होगा है वॉट एवर यू आर एंजॉइंग इन दिस बॉडी बिकॉज ऑफ योर गुड कर्मा एंड बाय एक्टिंग पायस इन दिस बॉडी यू विल नेचुरलाइज योर बैड कर्मा इसके लिए हमें भगवत भक्ति मार्ग ऐसा नहीं कि सब कुछ हमारे कर्म से हो रहा है तो हम क्यों भगवान की भक्ति करें भक्ति इसके लिए करते हैं हमारे भलाई के लिए अगर आप भगवान को पूजा करो नहीं करो तो भी भगवान आपको जो जीवन में आए वो देते रहेगा ऐसा नहीं देखो 90% लोग भगवान को नहीं मानते हैं फिर भी क्या बंद किया भगवान ने पानी देना नहीं बंद किया हवा देना नहीं बंद किया सब कुछ देते भगवान जो भगवान नहीं बोलता है उसकी जो वर्ड है भगवान नहीं क्या नहीं भगवान नहीं वो उसके शब्द में भी भगवान है तो कहाँ से हो सकता है भगवान नहीं करके कि जो मूर्ख आदमी है उसी को ज्ञान नहीं है भगवान की तरह जानने के लिए उसके जानी जो आत्मा है वही भगवान है भगवान बताता है ममैव जीवलोक जीवभूत सनातन ये सभी जीवात्मा है जो मेरा हंस है जैसे अपनी शरीर में हर एक इंद्रियाँ हैं वैसे हम भी भगवान का हंस है वी हैव द क्वालिटी ऑफ गॉड हमारे पास भगवान का क्वालिटी है लेकिन हमारे पास वी आर क्वांटिटेटिवली वेरी स्मॉल जैसे भागवत गीता में सेकेंड अध्याय में बताया जो बाल की जो टिप जो होता है पॉइंट उसको आप 100 भाग करेंगे उतनी सी छोटी भाग है हमारी आत्मशक्ति है लेकिन भगवान जो है जैसे आप फॉर एग्जाम्पल के लिए आप समुंदर से एक ड्रॉप पानी निकालो उसके अंदर क्या है पानी भी है और नमक भी है
और पूरा समंदर में भी क्या है, पानी और नमक, वैसा ही हम एक ड्रॉप पानी है, भगवान एक समंदर के समान है। सो वी हैव क्वालिटी, हमारे पास क्वालिटी है भगवान का, लेकिन क्वांटिटी, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक बड़ा आग जलती है, उसमें से एक स्पार्क बाहर निकालता है, तो वो स्पार्क में भी क्या है, लाइट है, हीट है। और जो बड़ा फायर है, तो वैसे ही भगवान जो है बड़ा फायर है, हम जो है एक स्पार्क है। सो वी आर, हमारे पास वी आर क्वालिटी ऑफ गॉड, बट वी आर क्वांटिटिवली वी आर वेरी माइन्यूट। तो भगवान बता रहे हैं, मैं ही सब कुछ हूँ। हमारे हमारी जो जन्म भी भगवान से होता है, उनकी कृपा से हमारा जन्म होता है। अहम आदि चा मध्यम चा अंतिम एव चा, हमारे जो जन्म भी भगवान की कृपा से होती है, हमारी मध्य जीवन भी भगवान की कृपा से होती है, और अंत भी भगवान है। और मौत के लिए किसी को डरने का आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मौत कौन है, भगवान ही है ना। भगवान बता दे, मैं मरण के रूप में आकर मनुष्य के पास जो कुछ है उसको मैं छीन लेता हूँ। अगर आदमी का मौत हो गया तो उसका क्या फायदा है, उसका एजुकेशन, उसका संपत्ति और उसका जो धन दौलत किसी काम का नहीं होता है। तो इसलिए जब तक हम अच्छा है, भगवान का भक्ति करना चाहिए। भगवान को भक्ति करने के लिए हमें ये शरीर मिला, भगवान की भक्ति के लिए ये बल ये शरीर मिला है। आप जितने लोग जानते हैं चाणक्य नीति बुक्स आते हैं, उसमें लिखा है क्या बता रहा है, आहार नेत्र भयम मैथुन्यम पशुवीर समानम, एक ही विशेष गुण धर्म ही ना, जो खाना, आगार मतलब खाना, नेत्र मतलब सोना, मैथुन्य मतलब इंद्रित्व, और बाय, ये चारों चीज जो है जानवर और मनुष्य का समान है ना। जो कार्य, जो ईटिंग प्रोसेस जो होता है, जो आदमी जो हम अच्छे जो भोजन खाता है वो भी, और ये जो कुत्ता जो रोड का गंदा खाता है वो भी सेम है। द ईटिंग प्रोसेस इज सेम सभी जीवात्मा का, अपने अपने शरीर के हिसाब से भगवान ने, क्योंकि भगवान ने बनाया ऐसे, जीवो जीवस्य जीवनम, हम जो शाकाहारी खाते हैं वो भी एक जीव है, क्योंकि भगवान के सृष्टि ऐसा है, एक जीव दूसरे का भोजन बनता है। तो ये क्या अंतर, क्या हमारे में जानवर में हमारे में क्या अंतर है, सिर्फ एक ही है, मनुष्य ही भगवान का भक्ति कर सकता है। और 84 लाख योनियों में, किसी भी योनियों में ये सुविधा भगवान ने नहीं दिया, केवल मनुष्य जन्म में दिया। और इवन देवताओं को भी, देवता भी जितने हम भगवान के दर्शन कर सकता है, देख सकता है, इतने देवलोक में जो देवता है उनको भी उतना सुविधा नहीं है, वो अपनी इंद्रिय तृत्व में इतना मोहित है, वो भगवान को याद भी नहीं कर पाते देवता लोग। लेकिन हम तो इतने भाग्यशाली है कि जन्म से हम भारत में जन्म लिया है, जो उन्होंने बचपन से हम जानते भगवान को नहीं करके, इवन देवता भी प्रार्थना करते हैं, ये वेदों में बता रहे, अगर हमने कुछ दान पुण्य किया, अगर हमने कुछ यज्ञ किया, हमारा कुछ फल रहेगा, तो मुझे मेरे जन्म जो है भारत वर्ष में दो, भारत भूमि में दो। आप सोचो ये पृथ्वी कितना बड़ा है, फिर भी भारत भूमि ने भगवान का सबका सब अवतार भारत भूमि में हुआ, और हर एक स्टेट के अंदर एक एक संत महात्मा का अवतार लेके भगवान ने भक्ति का प्रचार किया। और ये श्रीमद् भागवतम 5,000 साल पहले लिखने से पहले, ये ग्रंथ रूप में आने से पहले लिखा गया, जैसे राम जी का जन्म होने से पहले रामायण लिखा गया, उसी के अनुसार भगवान राम जी को चलना पड़ा। तो वैसे ही ये भागवत पुराण में लिखा है, इस कलयुग में कैसे लोग पैदा होंगे और कैसे रहेंगे, और जो मुनि ऋषि सत्य लोक में जीते थे वे भी आखिर एक कलयुग में जन्म लेना चाहता है, क्योंकि कलयुग में भक्ति मार्ग जो है बड़े सरल इजी है, हरि का नाम लेना है। इसके लिए ना कोई उपास करना है आपको, ना कोई आपको मेडिटेशन करना है। तो श्रीमद् भागवतम 11 कैंडो में लिखा, द्राविड़ देशच्च नदी अत्र कृतमाला पश्यन्ति कावेरी च महापुण्य नदी, जहाँ पर कृतमाला पश्यन्ति कावेरी च महापुण्य नदी, जो महापुण्य नदी जो है कावेरी महापुण्य नदी कहा जाता है, उस नदी का तट पर ही आप भी आजकल आप देखो जितने भी बड़े बड़े आचार्य जन्म हो गया, उनका सबका जन्म उधर ही हो गया, रामानुजाचार्य, शंकराचार्य, नम्रकाचार्य, और ये सभी आचार्य जो है उनके जन्म द्राविड़ देश में, क्योंकि ये वेद में लिखा है, उसी का अनुसार ही सब हो रहा है। और कलयुग की जो स्टार्ट होने से पहले लिख दिया था पहला स्कंद में किस प्रकार के लोग जन्म होंगे, प्रययेन अल्पायुष सभवम कलो यस्मिन युह जन मंद सुमंद मतयो मंद बाक्य उपादृत,
इसका अर्थ ये कि कलयुग में ज्यादा से लोग प्रयेन अल्प आयुष स्वभाव, सबका आयु जो है अल्प आयुष होगा बोलते। पहले तो पुराने जमाने जैसे 50-60 साल पहले लोग मरते नहीं थे, 100 साल 125 साल तक हमारे हिस्ट्री में है लोग उनको मरते नहीं थे, ऐसे पड़ा रहते थे, इसलिए उनके बड़े इतना बड़ा मटका बनाते थे उनको, उसमें रख के ऐसे ही उनको गाड़ देते थे। तो आप साउथ की जो हमारी जो हिस्ट्री में जो कुमारी कांड में आज भी वो जमीन से वो निकाल रहे ऐसे करते थे, तो लोग मरते नहीं थे क्योंकि वो पाप कर्म नहीं करते थे ना। सिर्फ बता रहा अभी क्या हो रहा है, प्रय ये ना अल्प आयुष, अल्प आयु होगा बोलता है लोग। अभी देखो 40 साल में क्या क्या बीमारियां आ जाती है, लोग ज्यादा दिन जी नहीं पाता है। अगर उनके पास शरीर में ताकत नहीं है तो भक्ति के बारे में क्या सोचेंगे। एंड अल्पायुष सब कलो यस्मिन युवा जना मंद सुमंद मतयो, मंद मतलब क्या है, बहुत लेजी पीपल, सुबह नहीं कोई उठेंगे। हमारे जो शास्त्र के अनुसार सूर्य अस्त होने से हम उठना चाहिए, सूर्य मतलब सूर्य जो है, सूर्य चंद्र जो है भगवान का दो आंखें, भगवान जागने से पहले हमें उठ के उनका पूजा करना चाहिए। इसलिए हर एक मंदिर में आप देखो जहाँ पर भी मंगला दर्शन होता है, मंगला दर्शन जो है भगवान को 3:30 बजे नींद से जगा के उनको भोग लगा के फिर पहला दर्शन, सभी देवता आके भगवान के चरण के सामने खड़ा रह के पूजा करते थे। तो ये जो है आलसी लोग कलयुग में ज़्यादा होंगे। मंद सुमंद मतय, सुमंद मतलब बहुत आलसी है और मंद बुद्धि होगा। हम लोग जो भी पढ़ाई कर रहा है अभी, दिस आर ऑल ओनली मटेरियल साइंस है, जो भी डॉक्टर है इंजीनियर है जो भी फील्ड है ये मटेरियल साइंस है, लेकिन किसी के पास आध्यात्मिक जीवन के बारे में कोई ज्ञान नहीं है। तो मनुष्य जन्म किसके लिए मिला, आध्यात्मिक जीवन के बारे में जानने के लिए, हम कौन है, हम कहाँ से आया, हमारे कर्तव्य क्या है इस दुनिया में। हाँ, हम माता पिता है तो हमारा कर्तव्य क्या है बच्चे के लिए, पत्नी का धर्म क्या है, पति का धर्म क्या है, ये कोई नहीं जानते। ये सब जानने के लिए मानव जन्म मिला, ऐसा नहीं कि बस हमें शरीर मिल गया बस हम खा रहे पी रहे सो रहे शरीर छोड़ दे रहे, ये भी तो एक साधारण पशु पशु पक्षियों पर जीवन भी है। फिर भगवान ने क्यों, वाई ही हैज गिवन यू हाईली इंटेलिजेंट बॉडी, हमें भगवान ने क्यों दिया। और यहाँ पर 84 लाख योनियों किस काम के लिए, किसके लिए 84 लाख योनि बताया, कारणम ही गुण संगस्य सत असत योनिषु जन्मेशु। सत मतलब ये मानव शरीर जो है सत जन्म है, असत जन्म क्या है 80 लाख योनियाँ है, जैसे पेड़ पक्षी पौध ये जो कीड़ा मकोड़ा ये सब शरीर को पार करने के बाद ही हमें ये मानव शरीर मिला है। अगर ये सब जन्मों में 80 लाख योनियों में हमने यही किया, खाना पीना सोना, भक्ति नहीं किया, उसमें मानव जन्म इसके लिए दिया कि आप भक्ति करो, जो हमारे भगवान में हमारे जो संबंध जो टूट गया उसको रियलाइजेशन करने के लिए, रीयूनियन करने के लिए हमें मानव शरीर मिला इसी शरीर में। इसलिए बताते हैं दुर्लभम मानुष्य देहे देहिनो शन पंग्रह तत्रा भी दुर्लभ मान्य वैकुंठ प्रिया दर्शन। ये मानव शरीर बड़ी दुर्लभ से मिलती है और वो शरीर भी किसी भी क्षण आपको छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि हम लोग इस दुनिया में परमानेंट रहना चाहता है, जो कुछ है हमको परमानेंट चाहिए, नोबडी वांट्स टू डाई, फिर भी हमें मौत के चक्कर में जाना ही पड़ेगा। इसलिए महाभारत में युधिष्ठिर महाराज ने कृष्ण से एक प्रश्न पूछा कि व्हाट इज द अमेजिंग थिंग्स इन दिस मटेरियल वर्ल्ड, आश्चर्य के बाद क्या है इस दुनिया में, आश्चर्य के बाद क्या है। हम बोलेंगे वहाँ पर इतने बड़े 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 बिल्डिंग बनाए, ये सब बनाया, दुनिया में बहुत कुछ बनाया, ये आश्चर्य की बात नहीं। आश्चर्य की बात ये है हमारे आंखों के सामने अपने पिता उनके पिता सब लोग हमें छोड़ के जा रहा है, फिर भी हम यहाँ बैठ के सोचते हैं हम परमानेंट रहेंगे, ये नहीं सोचता है हमें भी एक दिन मौत आने वाला है, हमको भी जाना है, हम ये मौत से कैसे बचेंगे, इसके लिए हम प्लान नहीं बनाते हैं। क्योंकि हमारे शास्त्र में वर्णन है हम कैसे मौत से बच सकते हैं। मौत से बचने के लिए भगवान बता रहे मई भक्ति ही भूतानाम अमृतत्वम कल्पते, मेरा ही भक्ति करने से हमें भगवान बता रहे हैं मेरी भक्ति करने से जीवों को मुक्ति मिलती है, जन्म मृत्यु को जरा व्याधि से मुक्ति जीव को कैसे मिलता है, केवल हरि भक्ति से, और कोई भक्ति नहीं। हमारे इसमें
90 मिलियन डेमी गॉड्स है, 36 करोड़ देवता बोलते हैं ना, हमारे में कंफ्यूजन है कि हमारे हिंदू धर्म, हम लोग हिंदू नहीं है, हम लोग सनातन है, वी आर ऑल सनातन धर्म। हिंदू नाम का शब्द जो है कोई भी वेद पुराण में नहीं है, हम लोग सनातन। सनातन मतलब उसका कोई आदि और अंत नहीं, नो बिगिनिंग नो एंड। जैसे क्रिश्चियनिटी आया 2000 साल पहले, इस्लाम आया 750 ऐसे, उसके पहले भी लोग थे धरती में, भगवान की भक्ति करते थे, पूजा करते थे। तो जो अगर आप ध्यान से ज्ञान लगा के सुनेंगे भागवत में, इस दुनिया में एक ही धर्म है, वही सनातन धर्म है, क्योंकि कोई इस्लाम धर्म नहीं है। वो भी अपनी धर्म को, सनातन धर्म को ही बाय फोर्स दे आर फॉलोइंग, क्योंकि एक ही श्लोक है भगवद गीता में, देहि नोस्मिन यथा देहे कोमरम यवनम जरा तथा देहत्र प्राप्ति धीरस्तत्र मुयते। जो आत्मा जो है बालक रूप में जन्म लेता है, फिर यंग युग रहता है, उसके बाद बुढ़ा ओल्ड हो जाता है, फिर मृत्यु होता है, उसके बाद दूसरी जन्म होता है। सो इस प्रकार का चेंजेस सिर्फ केवल हिंदू में होता है क्या? सभी में होता है, मनुष्य को छोड़ो सभी जीवात्मा को होता है। ये जो पेड़ पौधे ये भी है, ये सभी कुछ सनातन धर्म से जुड़ा हुआ है, एक ही धर्म है वही सनातन धर्म है। और भगवान का दर्शन हमें सभी जगह पे, जो भी हमको, हम सिर्फ मटेरियलिस्टिक व्यू में देखते हैं, हम सभी लोग सभी प्रकार का डिफरेंट डिफरेंट ड्रेस पहना हुआ है, ये ड्रेस को देखने वाला ज्ञान नहीं होता है। एक्चुअल हम कौन है? मनुष्य है। अगर आप डीपली जाएंगे, स्पिरिचुअली जाएंगे, वी आर ऑल सोल। हम झगड़ा करते रहते हैं, हम भारतवासी है, हम मराठी है, हम कन्नाड़ा वाला है, हम तेलुगु है, तो ये झगड़ा करते हैं, ये लोग को ज्ञान नहीं है। हम सब आत्मा है, हम सब भगवान की अंश है, देर इज नो डिस्क्रिमिनेशन। तो भगवान बोलता है ऐसे तुम इस जीवन में देखेंगे, तुम ऑलरेडी मुक्ति पा लिया, तो मेरे पास आएंगे, मेरे पास जरूर। यही है, कोई हमारे जात हमें रक्षा नहीं करते हैं, हमारे कम्युनिटी नहीं रक्षा करते हैं, ना जात बात को छोड़ो, अपनी फैमिली में कौन अपना दुख को लेने देने वाला है? ना पति लेगा आपका दुख को, ना पति नहीं लेने वाले पति का दुख, नहीं, सबको अपना अपना कर्म को भोगना है, जो भी है सुख दुख को भोगने के लिए हमें ये भगवान ने शरीर दिया। इवन दो दिस बॉडी इज टेम्पररी, लेकिन इस टेम्पररी बॉडी से हम कुछ परमानेंट जगह का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। कोई तो भगवान बोलते हैं जन्म कर्म चामे दिव्यम एवं योवेति तत्वतः त्यक्तः देहं पुनर्जन्म नेति मामेति स्वर्जन। केवल भगवान के नाम के स्मरण करने से, भगवान की लीला के बारे में सुनने से, उनके अवतार के बारे में सुनने से त्यक्तः देहं, अर्जुन को भगवान गीता में उपदेश दे रहे, मेरे भक्त इस शरीर को त्यागने के बाद मामेति, वो मेरे पास आता है। और क्या चाहिए हम लोग को? ऐसा नहीं कि हम हमारी कम्युनिटी के लिए, हमारी जात के लिए जो भी कर रहा है वो हमें रक्षा नहीं करेगा। जो आप भक्ति करेंगे वही आपका रक्षा करेंगे, जो आप पाप कर्म करेंगे उसी को भी भोगना पड़ेगा, जो आप पुण्य कर्म करेंगे उसी में कोई भाग नहीं ले सकते। आपने जो किया वो आपका है, क्योंकि अभी जो भी मिला आपकी पुण्य कर्मों से आपको ये जीवन, सुखी जीवन मिला है। और इस सुखी जीवन को सिर्फ केवल हम खाने पीने में नहीं वेस्ट करना चाहिए, भगवान की भक्ति करना चाहिए, सत्संग करना चाहिए। क्या बता दें, ब्रह्मांडे ब्रह्मेति कौन भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसादे भाई भक्ति लजा बीज। इस अकेला ब्रह्मांड में हजारों लाखों योनियां जो है जन्म मृत्यु के चक्कर में घूमते रहते हैं, पुनर्विजननम पुनर्विमरणम। इसमें कोई जीव भाग्यवान जीव है उसी को ही भगवान की कृपा से कोई संत का आश्रय मिलता है, तो संत की आज्ञा का पालन करने से उनको भगवत धाम प्राप्त होता है। इसलिए शिव जी श्रीमद भागवतम चौथा अध्याय में बता रहे हैं, जो मनुष्य जीवन में अत्यंतकम क्षेमम जो होता है, जो लाभ है मनुष्य जन्म हमने लिया, उसका लाभ क्या है? साधु संग। एक बार आप साधु संग करने से आपके पास मन में भगवान भी है, भगवान की भक्ति भी है, और उस भक्ति को जगाने वाला है संत पुरुष लोग है। एक बार आपको जगा दिया फिर आपके जीवन में मुक्ति मुक्ति, पुनर्जन्म नहीं है। इसलिए बता रहे भूतानाम देवचरितम दुखयचा सुखयचा सुखम एव ही साधु नाम द्वादिष्टम अच्युतात्मनः। जो देवता होता है वो भी हमारे जैसे जीवात्मा है, जैसे
अभी का अमेरिका का जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, वो भी हमारे जैसे ही। क्यों उसको इतना पावर मिला? कि उसके कर्म है। अभी ये 4 साल हो गया तो अभी तो अर गया, अभी वो अपनी जैसा साधारण मनुष्य बन जाएगा, है ना, इस ऑर्डिनरी सिटीजन। वैसा ही जो देवता भी देवलोक में रहते हैं वो भी हमारे जैसा ही, क्योंकि उन लोग ने जो पुण्य किया तप किया उसके लिए ऊंची पद मिला है। और भगवान बता रहे पुनरभि जननम पुनरभि मरणम, इवन इफ यू गो टू द हायर प्लैनेटरी सिस्टम ऑल्सो आफ्टर फिनिशिंग योर पायस एक्टिविटीज यू हैव टू कम बैक अगेन टू दिस मटीरियल वर्ल्ड। तो भगवान की भक्ति एक ही चीज है, हमें इस भौतिक दुख सागर से दुखालयम से हमें पार करके हम जो जो परमानेंट जगह दे सकते। हम क्यों परमानेंट मांग रहे हैं सब कुछ? क्योंकि हमारे आत्मा, हमारा जो जीव है वो परमानेंट है और नित्य। आत्मा को कोई मार नहीं सकता है, आत्मा को कोई जला नहीं सकता है, उसको कोई पानी से भिगा नहीं सकता है, वही हम है। इसके लिए हम नित्य जगह क्यों मांग रहे हैं इसके लिए? तो यही प्रश्न को रामायण में जो महाभारत में जो युधिष्ठिर महाराज ने पूछा, अगानी अगानी भूतानी यमालयम कच्छिन्दहा किम आचर्यम अतः वरा। हमारे सामने अपनी परिवार के सभी लोग हमें छोड़ के जा रहा है, फिर भी हम यहाँ रह के परमानेंट रहना चाहते हैं, यही आश्चर्य की बात है। हम नई प्लान बनाते हैं कैसे भगवत भक्ति करें, हम भगवान के पास कैसे आवे। सब कुछ टेम्प्रोरी है, हमारा सुंदरता सब टेम्प्रोरी है, अपनी शरीर टेम्प्रोरी है, अपनी जो भी है लोग देखता है, दुर्भाग्यशाली। इसलिए भागवत में लिखा है अल्पायुष सभम कलो यस्मिन यह मंद सुमंद मतय मंद भाग्य की। मंद भाग्य है मतलब क्या है? दुरदृष्टशाली। वो क्या करते हैं? जीवन भर पैसे के पीछे जाते हैं, अपने परिवार के पीछे जाता है, जब अंतिम लाइफ में बूढ़ा हो जाता है उनके पास पैसा ही नहीं रहता है और सब कुछ खर्चा हो जाता है, फिर अपने शरीर भी उनको साथ नहीं देता है। सोचो जो आदमी मेहनत करते हैं, हाँ जब मैं रिटायर्ड हो जाऊंगा उसको एंजॉय करूंगा, लेकिन रिटायर्ड होते तो अनेक बीमारियां आ जाती शरीर में, क्या एंजॉय करता है? कुछ भी नहीं। इसलिए जब तक अच्छा है भगवान से प्रार्थना करो, भगवान से भक्ति करो। भगवान बोलता है जो चाहिए तुम मुझसे ही मांगो, क्योंकि वही हमारे परम पिता है। अहम आदि चा मध्यम चा अंतिमेव चा, भगवान बता रहे सभी जीवात्मा का माता पिता मयो। पिता हम अस्य जगतो माता ताता पिता महा। इस जगत की माता पिता जो है भगवान है, उनकी कृपा के बिना हम लोग जी नहीं सकते। जब ये जीवात्मा भगवान को भूल जाता है तभी हम दुख में आ जाते हैं। इसलिए भगवान बताते ये हिंदी में कहा होता है, सुख से सभी दुख से सभी हरी बजे, दुख से बजे ना कोई। जब दुखी रहता है तो भी मंदिर को ढूंढ के जाता है, अगर सुख में भी हम भगवान के स्मरण करें तो दुख कहाँ से आएगा? दुख के आने का सवाल ही नहीं होता है, क्योंकि एक बालक इस उम्र में अगर वो भगवान के पास जाकर प्रणाम करता है उस सन से उनका रक्षा करता है भगवान, क्योंकि हमने एक बार उनकी शरणागति में आ गया। उनको कोई नहीं, इवन हम लोग भी नहीं बचा सकते।